तो है गाइज, अभी मैं एक गांव में आया हुआ हूँ और यहाँ पे देखिए कटहल का पेड़ है जो बहुत ज़बरदस्त फल हुआ है। तो आप लोग देख लीजिए, देख रहे हैं ना दोस्तों, देखिए बहुत ज़बरदस्त फल हुआ है, देख सकते हैं पूरा ऊपर तक। देखिए कैसे 1 बाई 1 देखिए, आप लोगों को जूम करके दिखा रहा हूँ। देखिए देख रहे हो ना गाइज, कितना सारा फल हुआ है। देखिए कटहल का, देखिए चारों तरफ फल हुआ है गाइज।